तुम्हारे वीडियो में कोई आना नहीं चाहता है। बताओ, इतनी तुम बदमाश हो गई हो। हम्म। सिर्फ तुम देखती रहती हो, ध्यान से देखोगी, ना कुछ बोलोगी ना कुछ सुनोगी। हाँ। कोई तुमसे बात करना चाहे ऐसे नेग्लेक्ट कर देती हो। कैसे काम चलेगा? हम्म। क्या दुख है, क्या दर्द है, क्या पीड़ा है? कभी कभी आँख तुम मार दे रही हो। बताओ। मैं पागल हूँ? मैं पागल हूँ तुमसे बोले जा रहा हूँ? जवाब नहीं दे रही हो? नहीं दोगी जवाब? तुमसे जवाब मांग रहा हूँ। हम्म। सुबह से 2 बार तुम लाइटिंग कर चुकी हो। तुम्हारा पेट खराब है? हम्म। पेट खराब है तुम्हारा? हम्म। तुम क्या खाई थी? क्या? नाम बताओ, क्या खाई थी? हम्म। बोलोगी? कुछ पूछ रहे हैं ना तुमसे। जवाब दे रही हो कि नहीं दे रही हो? तुम्हारे अंदर इतना एटीट्यूड है कि तुम बोलोगी नहीं? हम्म। सुबह से तुम 2 डायपर बदल चुकी हो। बताओ। बोलो। यहाँ 10 रुपए खाने को नहीं मिल रहा है किसी को, तुम 10-10 रुपए हक हक के फेंकवा रही हो। पहनती नहीं हो, हक देती हो। पेट खराब है? हम्म। बोलो। जवाब तो देना पड़ेगा ना। बिना जवाब दिए तो काम नहीं चलेगा। कौन देगा इसका जवाब? बोलो। जवाब दो। हमें जवाब चाहिए तुमसे। हाँ। बोलो। शांत सा चेहरा बना देती हो। कुछ खाना है? कुछ खाना पीना हो? बताओ ना, कुछ खाना पीना हो तो बताओ। नींद आ रही है? हम्म। रात में 10 बजे सोई हो, सुबह 6 बजे उठी हो, फिर 7 बजे सोई हो, और 10 बजे उठी हो, और फिर नींद आ रही है। 10 मिनट हुए हैं तुमको उठे, और तुमको नींद आ रही है। तुम उठते भी हो सिर्फ लाइटिंग करने के लिए। बताओ। काम वाम नहीं करना है? हम्म। क्या काम करना है तुमको? सिर्फ खाना हगना सो जाना? हो क्या? बोलो कुछ। हम्म। जवाब देने का मन नहीं होता है तुमको? आखिर किस चीज़ का एक्शन है? किस चीज़ का इतना एटीट्यूड है तुमको? सामने भी नहीं देख रही हो तुम? हम्म। बताओ। किसने सिखाया तुमको ऐसा? किसने सिखाया है? हम्म। अब क्या चाहिए? क्या चाहिए अब? पर नाम बताओ तब दूंगा। पहले बोलो तब दूंगा।
नाम बताओ। नहीं बताना है? नहीं बताओगी? नाम बताओगी या नहीं? हम्म। क्या है? क्या है? हम्म। तो ये देखिए दोस्तों, ये है इनकी करामात। ये लड़की सुबह उठी है, यहाँ 10 रुपये मैं मांग रहा हूँ टोस्ट खाने के लिए, किसी के पास पैसे नहीं है, और ये 10 रुपये का डायपर बदल रही है 3 घंटे में 2 बार। ये खाती है, हगती है और डायपर बदलती है।